अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं मोहम्मद कासम भट्टी। ये है हलाल जू के अंदर आज कौन सी स्टोरी चले जी, शुरू करते हैं। ओए, अपना पानी इस्तेमाल करो और अपनी खुराक इस्तेमाल करो, और तुम लोग भी अपना पानी इस्तेमाल किया करो, अपनी खुराक इस्तेमाल किया करो। डकीस कार्ड को खोलने का ये नुकसान होता है कि वो किसी भी चीज़ को नहीं छोड़ते। अब वो उस तरफ चले गए हैं, इधर खुराक खत्म की, अब वो उस तरफ चले गए हैं। अच्छा, कोयल बर्ड्स को अंडे दिए हुए 2 हफ्तों से ऊपर का टाइम हो चुका हुआ है। यूँ कहे कि उनमें से एक आधा अंडा जो है ना, वो तकरीबन 21 दिन के आसपास आने वाला है। अगर 21 दिन के बाद अंडों में से बच्चे नहीं निकलते तो फिर मतलब कि मसला ख़राब है कि वाकई वो अंडों को ना, जब हम देखते हैं ना, जिसको कहते हैं कि नज़र लगना या फिर नजराए जाना, तो फिर वो मामला हो चुका हुआ है। अभी मैं उनका जो हाउस है उसको खोला नहीं है, उसको मैं खोल के देखने लगा हूँ कि आया उन्होंने दोबारा कोई अंडे दिए या नहीं दिए, या अंडों की क्या सूरत हाल, वो चेक कर लेते हैं। इनको स्पेशल मैंने ना इधर बंद कर दिया था, क्योंकि जिस तरह ये अंडे दिए जा रहे थे ना, तो उनका मामला कुछ और था। लो जी, इनका पानी कहाँ चला गया? ये दोनों है, तो आज इनको मैं बाहर भी निकालूंगा। लो जी, ये एक अंडा, 2 3, वो हो गया हुआ 4 5 6 अंडे हैं। 6 तो पहले भी थे, लेकिन एक लगता है यहाँ की कॉर्नर पे भी हो सकता है। मैं देख लूँ, नज़र आया 7। ये तो नहीं, ये नहीं है। अभी जो मेरे सामने है ना, वो 6 अंडे नज़र आ रहे हैं, और भी अंडे हो सकते हैं। अभी इनको बाहर आने देते हैं। जैसे ये बाहर आ जाएगा ना, उसके बाद अंदर जाके ना, अंदर जाके मजीद अंडों को ना काउंट करूँगा मैं। तो जी, बाहर आ गया है। पीछे हटो, अरे पीछे चले जाओ। अब ये दोबारा देखता हूँ। 2 तो ये अंडे, ये बिल्कुल न्यू अंडे लग रहे हैं, ये पुराने अंडे लग रहे हैं, न्यू अंडे हैं। 2 ये और 2 ये 4 और एक ये 5, एक वो 6 अंडे हैं। अगर वो न्यू अंडा है तो फिर अंडे 6 नहीं बल्कि 7 होने चाहिए। अगर ये 2 न्यू अंडे तो फिर मतलब कि अंडे 8 होने चाहिए। बाकी 2 अंडे कहाँ गए मैं? अच्छा, मुझे ये था कि 6 से ऊपर अंडे हो चुके होंगे, लेकिन अभी भी 6 अंडे हैं। वो एक बिल्कुल न्यू अंडा है, तो न्यू अंडा अगर होगा तो फिर 7 अंडे होने चाहिए, लेकिन ये 6 अंडे हैं। या फिर एक अंडा उन्होंने मिट्टी के अंदर दबा दिया, जैसे कि उनका मुश्किल है कि वो मिट्टी के अंदर अंडों को दबा देते हैं। यार, इसको मसला क्या है? ये मुर्गा की मुर्गी है, क्या जुल्म कर रहा है इस बेचारे के ऊपर? वो सर पर ठूंगे लगा रहा है। ये भी बदतमीज़ है और ये भी बदतमीज़ है। ये इसकी ब्रीडिंग ख़त्म नहीं हो रही। ये मैंने अंडा पकड़ा है, ये बिल्कुल न्यू लग रहा है। अगर ये अंडा न्यू तो अंदर जो अंडों की तादाद है वो 7 होनी चाहिए, लेकिन अंडे जो है वो 6 हैं। ये न्यू अंडा कैसे हो सकता है? ये लग रहा है कि आज दिया या फिर कल रात को दिया होगा, या फिर सुबह का टाइम दिया होगा। लेकिन ये अंडा डालकर भी ना काउंट करूँ 6 अंडे बनते हैं। एक अंडा मिस हो चुका हुआ है कि उन्होंने पी तो नहीं लिया। अगर उन्होंने पी भी लिया हो तो उनके जो छिलके अंडे के है वो नज़र आने चाहिए, या कोई ऐसी चीज़ है जो अंडों को पर गई हुई। मुझे ना दोबारा एहतियात से खुड्डे को देखना चाहिए। आज तो मैं फुल कन्फ्यूज़ होकर रह गया हूँ। नया अंडा भी मौजूद है और पुराने अंडे 5 रह गए हैं, और नया डालकर 6 अंडे हैं। भाई परेशानी बन गई है। क्या वाकई उन्होंने अंडे को मिट्टी के अंदर दबा दिया हुआ है जिसका बच्चा आने वाला है, या फिर यही इनका मुश्किल है कि इन्होंने, ये तरीकाकार होता है कि एंड में जो अपने अंडे ज़मीन के अंदर दबा देते हैं, मिट्टी के नीचे दबा देते हैं, उसके बाद इनके बच्चे निकलते हैं। मुझे आज ये मुकम्मल तौर पर ना सर्च करना चाहिए, अदरवाइज़ ये फिर मैं कन्फ्यूज़ होऊंगा कि वही ना कोई अंडा कोई और खा गया हो, तो मैं समझता हूँ कि अंडा मिट्टी के अंदर जा चुका हुआ है। तो एक बार दोबारा मैं टॉर्च के ज़रिए अंदर देख लेता हूँ कि अंडा मिस क्यों है। भाई, ये नया अंडा 1 हो गया, ये पुराना 2, ये 3, ये 4, ये 5, एक वो पड़ा हुआ 6। अब इस पूरे कॉर्नर पे कहीं अंडे नहीं है। इस कोने पे देखते हैं। ओ, ये क्या? ओ भाई, ये है, मतलब कि ऐसे छुपा बिल्कुल दरवाजे के पास। ये है 7वां अंडा। यूँ कहें कि 7वां अंडा जो है वो मिल गया हुआ है। ये भाई 7वां अंडा है, मतलब कि किसी ने खाया नहीं है, इन्होंने खुद ही आगे पीछे किया हुआ है। भाई अब समझ आ गई कि ये अंडों के साथ ना खेलते रहते हैं। जैसे ही इनको टाइम मिलता है, ये अंडों के साथ खेलते रहते हैं और अंडे आगे पीछे करते रहते हैं। देखिए, इन्होंने अंडे को कहाँ पहुंचा दिया, बिल्कुल दरवाजे के पास। अगर ज़रा से भी मैं बेहतियाती करता तो अंडा मेरे हाथ के नीचे आ जाना था, या फिर मैं अंदर जाने की कोशिश करता कि अंडा टूट जाना था। तो अल्लाह का शुक्र, अंडा बच गया, और अंडों की तादाद दोबारा 7 है। मतलब कि ये इसने एक बारी के अंदर, एक सीज़न के अंदर 3 हफ्ते होने वाले हैं, वहाँ इसने तकरीबन 8 अंडे दे दिए। एक बार जब ब्रीडिंग का अमल शुरू करती है ये दोनों पेयर, तो 8 अंडों तक पहुंच जाता है। ये आपके सामने 8 अंडे हो चुके हुए हैं। अभी भी इनमें से कोई बच्चा नहीं निकला। जैसे ही बच्चा निकलेगा वो ज़्यादा खुशखबरी होगी और ज़्यादा अच्छा दिन होगा। तो आज की स्टोरी मेरी यहीं पे खत्म होती है। एक नई स्टोरी के साथ बहुत जल्द आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।